नमस्कार, मैं डॉक्टर नरेंद्र पांडे एलर्जी एजमा सेंटर के ओर से। बहुत बार खांसी होता है, ज़ोर ज़ोर आवाज़ दे के खांसी होता है और कोई कफ नहीं आता है, सिर्फ अचानक से खांसी होना शुरू हुआ। आज हम लोग ये लेके चर्चा करेंगे। आप अगर सब्सक्राइब नहीं किए हों तो दया करके ऑल घंटी दबा के ऑल अगर दबाएंगे तो मेरी वीडियोस सबसे पहले आपको ही मिलेगी। वीडियोस पसंद आई हो तो लाइक करें और शेयर करने से बहुत लोगों को ये नॉलेज पता चलेगा। तो बहुत ज़ोर खांसी होना शुरू हो जाता है, छाती में दबाव लगता है, ऐसा कि सांस में लेने में भी अब तकलीफ़ हो रहा है। अकारण सुबह शाम दोनों टाइम बहुत सारा खांसी होना शुरू होता है। ये खांसी का प्रवणता जब शुरू होता है तो रुकने का नाम नहीं लेता है। इसके पीछे ये चेहरा है, चेहरा के पीछे मेरुदंड, शरीर खड़ा रहने के पीछे मेरुदंड का बहुत बड़ा रोल है। वैसे ही खांसी का प्रेजेंटेशन जो दिख रहा है, वो दिखने के पीछे जो मेरुदंड है, जो रीढ़ की हड्डी, वो रीढ़ की हड्डी या मेरुदंड एलर्जी है। एलर्जी बैकबोन के हिसाब से काम करता है और सामने इफेक्ट देता है खांसी का। दवाई इलाज चिकित्सा, कुछ लोग कफ सिरप लेते हैं, कुछ लोग इनहेलर्स लेते हैं, कुछ लोग कुछ खाने की दवाइयाँ लेते हैं। लेकिन ब्रॉडली अगर देखेंगे तो जो भी चिकित्सा करते हैं उसमें एंटी एलर्जिक का सबसे बड़ा रोल रहता है। एंटी एलर्जिक का रोल इसलिए रहता है कि एंटी एलर्जी होता है छुपा हुआ चीज़, जिसके ट्रिगर करने के वजह से ये खांसी का प्रवणता होता है। तो एलर्जी खोज के निकालना ज़रूरी है। हम लोग एलर्जी के बारे में सोचते हैं कि एलर्जी मतलब खाना पीना, नहीं, खाना पीना नहीं। एलर्जी का मतलब हुआ सामग्रिक। खाना पीना एक पार्ट है जिससे एलर्जी होता है, लेकिन उससे ज़्यादा एलर्जी होता है सबसे ज़्यादा आबो हवा से। हम लोग सांस जो लेते छोड़ते हैं, ये सांस लेने छोड़ने की प्रक्रिया में बहुत सारे पोलन, पेड़ पौधा के पराग, डस्ट, धूल भी अलग अलग तरह के होते हैं। कॉटन डस्ट अलग होता है, पेपर डस्ट अलग होता है, और हाउस डस्ट अलग होता है, हाउस डस्ट माइट अलग होता है। डिफरेंट प्रकार के धूल हैं, उसमें से कौन सा धूल कितना परिमाण में एलर्जी कर रहा है, ये सारा जानना ज़रूरी है। और जब तक जानेंगे नहीं, अगर रोशनी नहीं पड़ेगा तो रास्ता चलेंगे कैसे? अंधकार में चलेंगे तो गिरेंगे। तो हम लोग जो चिकित्सा करते हैं वो अंधकार वाला ही चिकित्सा है। ब्रॉडली एलर्जीज होता है, एंटी एलर्जिक देते हैं, फौरी तौर पर रिलीफ होता है, लेकिन सांस लेना बंद नहीं कर रहे हैं, सांस ले ही रहे हैं। और सांस जब ले रहे हैं तो डिफरेंट एलर्जन प्रवेश कर रहा है, और चूंकि मेरा शरीर हाइपर सेंसिटिव है बोल के वो एलर्जन प्रवेश करता है, उसके साथ हाइपर रिएक्टिविटी करके एलर्जिक ट्रिगर करता है, एलर्जिक ट्रिगर करके ये सारा प्रॉब्लम्स करता है। इसलिए हम लोगों को ज़रूरी है ये जांच करके पता करना कि किन किन चीज़ों से एलर्जी हो रहा है। और जांच गोल्ड स्टैंडर्ड ऑफ एलर्जी टेस्टिंग होता है मॉडिफाइड स्किन प्रिक टेस्ट, जो हम लोगों के यहाँ सुलभ ही उपलब्ध है। मॉडिफाइड स्किन प्रिक टेस्ट करके चिन्हित करना किन किन चीज़ों से कितना परिमाण में एलर्जी हो रहा है। वो जब चिन्हित हम लोग कर पाएंगे तो उसके बेसिस में स्पेसिफिक वैक्सीन बना के दे पाएंगे। वैक्सीन लेने से शरीर के अंदर रोग प्रतिरोध क्षमता तैयार होता है। रोग प्रतिरोध क्षमता जब स्टेबल हो जाएगा तो वैसे कंडीशन में ये एलर्जी का प्रवणता ख़त्म होकर आप एक नॉर्मल सुचारू ज़िंदगी में वापस आ सकते हैं। इस तरह की परिसेवा अगर लेने की ज़रूरत हो किन्हीं को तो नीचे दिए गए अपॉइंटमेंट नंबर से कांटेक्ट करके आप आके सुलभ ही इस ये परिसेवा ले सकते हैं। इसके लिए अपॉइंटमेंट लेके पर्सनली आना पड़ता है, क्योंकि ऑनलाइन या इन सब चीज़ों से ये ट्रीटमेंट नहीं हो पाता है। ऑनलाइन में हम आपके चमड़े में जांच नहीं कर पाएंगे, इसलिए इसमें ये इन वीवो टेस्टिंग है, पेशेंट के ऊपर ही ये टेस्ट होता है। इसलिए आपको स्पेसिफिक अपॉइंटमेंट लेके करीब 40-45 मिनट लगता है एलर्जी टेस्ट होकर रिपोर्ट मिलने तक में। आप ये टेस्ट करा के जब चिन्हित हो जाए कि किन किन चीज़ों से एलर्जी है, वैक्सीन बना के वैक्सीन लेने से ग्रेजुअली सारा डिसेंसिटाइज जब एलर्जेंस हो जाएगा तो आप एक नॉर्मल ज़िंदगी पा सकते हैं। इसके लिए आप नीचे दिए गए अपॉइंटमेंट नंबर से कॉल करके अपॉइंटमेंट लेके ये परिसेवा ले सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक बटन दबाइएगा, और सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो एक सब्सक्राइब
नोटिफिकेशन का घंटी दबा के ऑल अगर सब्सक्राइब करेंगे तो सबसे पहले वीडियो आप ही को मिलेगा। कोई प्रश्न अगर हो एलर्जी के बारे में और कुछ जानकारी अगर आपको लेना हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में अगर आप लिखेंगे तो मैं कोशिश करूँगा कि अगली बार वीडियो में आपके प्रश्न का उत्तर मैं देने का या उस विषय पर मैं चर्चा करने का कोशिश करूँगा। आज के लिए इतना ही। मैं डॉक्टर नरेंद्र पांडे, एलर्जी अस्थमा सेंटर की ओर से।